खुशामदीद नाजरीन, मैं मोहम्मद मुतशम खान और आप देख रहे हैं मेरे के लिए। शहर हैदराबाद में इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया, जहां हुसैनी आलम पुलिस स्टेशन लिमिट्स आउटपोस्ट पर तैनात टीएसएसपी के कांस्टेबल श्रीकांत की गन से हुई मिसफायर में श्रीकांत की कंडीशन नाजुक बताई जा रही थी। उनकी आज मौत हो गई। जानते मुकम्मल तफसीलात एडिशनल डीसीपी जहांगीर की ज़ुबानी। इसी तरह की मज़ीद खबरों के लिए हमारे पेज को फेसबुक पर फॉलो करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करना ना भूलें। गुड मॉर्निंग। एक श्रीकांत हेड कांस्टेबल उन्होंने गार्ड इंचार्ज है या कबूतर खाने पे हमारे पुलिस आउटपोस्ट में उन्होंने गार्ड इंचार्ज है। गार्ड चल रहा वहाँ पर गार्ड इंचार्ज है। 1 बजे गार्ड चढ़ाने के बाद 1:30 बजे तक बात करके उन्होंने रेस्ट रूम में सो गए। वो मिसफायर हुआ, हाथ कैसे लगा क्या है नहीं मालूम, लेकिन मिसफायर हुआ, उनको इंजरी हुआ, हेड इंजरी हुआ और उनको इमिडिएटली उस्मानिया जनरल हॉस्पिटल को लेके आए। इसमें हम ट्रीटमेंट चल रहा, थोड़ा तो क्रिटिकल है। अगर थोड़ा चांसेस है तो हम डॉक्टर्स के अगर बोले तो बाहर दूसरा हॉस्पिटल को भी शिफ्ट कर दे। वो मिसफायर हुआ है, फिलहाल तो वही इन्फॉर्मेशन है। हम लोग केस दर्ज करके तहकीकात कर रहे हैं।